नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका खेती बागवानी .com में। आज हम कुछ खास जानकारी आपको देने वाले हैं। आपसे विनम्र निवेदन है इस वीडियो को अंत तक पूरा देखें। इस वीडियो में हम गाय पालन व्यवसाय आज के समय में कैसे है सबसे सफल बिजनेस के रूप में तेजी से उभर रहा है और क्या कुछ संभावना है इसकी आने वाले कल, ये सब कुछ जानेंगे और कैसे हम इस बिजनेस से 0 से करोड़पति तक का सफर तय कर सकते हैं, ये सब हम इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों, ये बात हम सबसे कोई आपसे छिपी नहीं है कि डेयरी प्रोडक्ट की मांग बाजार में कितनी है। जितनी मांग हमारे लिए खाने के लिए सब्जियों की है, उससे कई गुना ज्यादा मांग आज डेयरी प्रोडक्ट की है। ऐसा कोई दिन नहीं निकलता कि आप सुबह उठकर चाय ना पिए। चाय इंसान की दिनचर्या में इतनी शामिल है कि इसके बिना तो आपकी सुबह ही नहीं होती। कई घरों में तो दिन में 4 से 5 बार चाय बन जाती है और पता ही नहीं चलता कि कब 1 से 2-3 किलो दूध आ जाता है। इसके साथ ही हमारे देश में एक मान्यता है कि कोई भी शुभ कार्य करने से पहले दही खाकर घर से निकलने पर वो कार्य सफल होता है और दही एवं छाछ का सेवन रोजाना खाने के बाद किया जाता है। ये बात आप भी जानते हैं। ये ऐसे प्रोडक्ट नहीं जो छुटकर लोगों के ही काम आते हो, बल्कि ये प्रोडक्ट हर घर में हर इंसान के काम आने वाले प्रोडक्ट हैं। हमारे हिंदू धर्म में कई तीज त्योहार आते हैं जिनमें हम दूध से बने मावे का भगवान के भोग लगाते हैं। इतना ही नहीं, कोई भी खुशखबरी होने पर लोग मावे से मुंह मीठा कराते हैं। कई सारी मिठाइयाँ मावे के बिना नहीं बनती। साथ ही हमारे देश में भगवान की पूजा में गौमूत्र को पवित्र माना जाता है। इतना ही नहीं, गौमूत्र से हमारे शरीर के कई रोग दूर हो जाते हैं। इसीलिए कई बार गौमूत्र का उपयोग दवा के रूप में भी होता है। कई घरों में दाल बाटी चूरमा चाव से बनाकर सप्ताह में एक बार खाया जाता है, जिसमें लोग भरपूर घी का उपयोग करके खाते हैं। आपने देखा होगा हमारे देश में हिंदू धर्म में गाय के गोबर का भी उपयोग होता है। गोबर को सुखाकर कंडे बनाए जाते हैं। इससे देवता को धूप लगाया जाता है। साथ ही इसे ईंधन के रूप में भी काम में लिया जाता है। आज के वक्त में लोगों के पास जब अच्छा खासा पैसा हो जाता है तो वो गाय पालन या डेयरी फार्म खोलने का ही सोचते हैं। तो दोस्तों, हमारे इस प्रयास से आपको भी अंदाजा हो गया होगा कि इस उद्योग का भविष्य कहाँ तक है। गाय पालन व्यवसाय में किन गायों से ये गाय पालन व्यवसाय शुरू करना चाहिए और किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, जानेंगे हम अगले वीडियो में कल। शुक्रिया दोस्तों, इस वीडियो को पूरा सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। कल हम फिर ऐसे ही वीडियो लेकर आएंगे। आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट कर अपना सवाल पूछे और पढ़ते रहिए खेती बागवानी .com।